हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं HP GK320 एक बजट गेमिंग कीबोर्ड के बारे में। क्या ये बेस्ट है आपके लिए? लेट्स फाइंड आउट। तो दोस्तों, अगर आप ऑनलाइन जाके चेक करोगे फॉर मैकेनिकल कीबोर्ड्स, you will get a huge list of results. Typically, these keyboards are priced between a bracket of 1,000 to 2,000 or let's say 5,000. Let's not go to the very expensive range, but then there are plenty of options within this range. अगर आप इसको कट भी करोगे to under 1,000 bracket, you will see fewer options, but then it is very difficult to find the right one for you क्योंकि problems बहुत सारी हैं. Sometimes it's listed under the mechanical keyboard, but जो आप देख रहे हो वो एक membrane keyboard है and it's not really worth your money. हमने अपने रिव्यू को 4 different buckets में डिवाइड किया है, followed by a conclusion. ये buckets होने वाली हैं फीचर्स, परफॉर्मेंस, कंपैटिबिलिटी, प्रोज एंड कॉन्स. बात कर लेते हैं इसके फीचर्स के बारे में. सबसे पहले RGB बैकलाइटिंग कीबोर्ड है. यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं बैकलाइट एडजस्ट करने के लिए. कीबोर्ड पे आपको 4 LED इंडिकेटर्स मिलेंगे. एवरी की हैज अ 50 मिलियन क्लिक सपोर्ट. यस, 3 साल की वारंटी आपको मिलती है. डबल इंजेक्शन की कैप मिल जाती हैं. मैट फिनिश में ये कैप्स होने वाली हैं. बात करें अगर इसकी डायमेंशंस की, तो लेंथ आपको ऑलमोस्ट 15 इंचेस के आसपास मिलेगी. विड्थ आपको इसकी लगभग 5 इंचेस के आसपास होगी एंड हाइट बहुत ज़्यादा तो नहीं, लगभग 1 इंचेस के आसपास आपको मिल जाएगी. चलिए दोस्तों, लेट्स टॉक अबाउट द परफॉर्मेंस ऑफ दिस गेमिंग कीबोर्ड. Well, we had this tested by professional gamers and by ourselves. We never had any issues reported whatsoever. The wire of this keyboard comes with a magnetic ring to eliminate the interference, and it definitely helps improving the transmission, making it almost an error-free keyboard. The sound of the clicks are truly amazing. इस price point में it does not feel like a budget keyboard when you are pressing these mechanical keys. I also think that this is because it is from HP and they are known for quality, and it did not leave us disappointed. बात करें अगर इसकी कंपैटिबिलिटी की, तो दिस इज अ वेरी बेसिक वायर्ड कनेक्टिविटी कीबोर्ड. एक USB इंटरफेस आपको मिल जाता है, तो इसको कनेक्ट करने के लिए किसी भी PC पे या इवन लैपटॉप पे कोई बहुत बड़ा चैलेंज तो है नहीं. ऑल्सो बिकॉज इट इज फ्रॉम HP, वन थिंग दैट आई पर्टिकुलरली लाइक्ड इज दैट द USB पोर्ट is gold plated. It definitely makes the life of this port longer, क्योंकि आपको इस पे ऑक्सीडेशन या corrosion देखने को इस पोर्ट पे नहीं मिलेगा. चलिए दोस्तों, बात करते हैं इसके प्रोज एंड कॉन्स के बारे में. प्रोज से शुरुआत करते हैं. मैकेनिकल कीबोर्ड है ये, ना कि एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड. इसका प्राइस पॉइंट इस टाइम पे बहुत अमेजिंग है. HP की तरफ से है तो आप ऑफ कोर्स क्वालिटी हाई एक्सपेक्ट करेंगे. 3 साल की एक मैसिव वारंटी इसके साथ मिलती है. कोई भी दिक्कत आती है, यू कैन टॉक टू द सर्विस सेंटर एंड अवेल योर वारंटी. फीचर्स बहुत अच्छे हैं. यू विल नेवर गेट बोर्ड ऑफ द RGB backlighting option that this keyboard provides, and इसकी precision, accuracy, click of the keys is really amazing. कॉन्स की बात करें तो ये मुझे थोड़ा सा हैवी लगा. लगभग 870 ग्राम या 1 किलो से थोड़ा कम वेट होगा इस कीबोर्ड का. मैट फिनिश इसकी कीज है, बट ये थोड़ा सा डस्ट को इजीली अट्रैक्ट कर सकती है. HP GK320 एक बेस्ट सेलर है ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स पे इस टाइम पे. इट्स प्राइस पॉइंट वुड मेक यू वाओ, एंड देन अनदर वाउनेस विल हैपन जब आप एक्चुअली इसको स्टार्ट करेंगे इस्तेमाल करना, शो ऑफ करना, स्पेशली अगर ये आपका पहला मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड होने वाला है. इसकी एक्यूरेसी, इसकी साउंड ऑफ द क्लिक्स एंड इसकी रिलायबिलिटी आपको बहुत पसंद आने वाली है. सो वी टोटली रिकमेंड दिस वन. In fact, you can buy one from tpstech.in at the best price for sure and get a free home delivery across India. Do hit that like and share button if you found this video helpful, and subscribe if you would like to see more content in future. Signing off for now.